हाय फ्रेंड मो आरके स्वागत करुच्ची मो यूट्यूब चैनल आरके को। फ्रेंड्स आज आम जाना आपण जेकोसी म्यूजिक हो MP3 किभली छोट करें एवं कट करके रिंगटोन करें। चलतु फ्रेंड देखा। प्रथम निज मोबाइल प्ले स्टोर को जाई ओपन कर नियंतु। ओपन हो सारा पर सांग मैंने से MP3 कटर लिखि दिंतु आ सर्च कर नियंतु। देखो फ्रेंड सर्च हो सारापर ये आसी जाने थार्ड आउ सिलेक्ट कर नियंतु। देखो मु प्रथम इंस्टॉल कर मो मोबाइल रे तो मैं बैक चल जाऊँ कि आप प्रथम निज मोबाइल रे इंस्टॉल कर नियंतु। इंस्टॉल हो सारा पर सांग मैंने देखो ये आसीज मुझे ओपन कर नेउची। ओपन हो सारा पर देखो सांग मैंने ये आसो तो आप कट ए सॉन्ग एंड म्यूजिक रे क्लिक कर नियंतु। देखो क्लिक कर आपड़ कौन भी गीत को सिलेक्ट करके कट कर देखे दूसरी आप गोटे गीत सिलेक्ट करके देखो फ्रेंड गोटे रिंगटोन मुझे फास्ट जो कथा रहा सेकेंड अप डाउन करेंगे। देखो जमी मुझे कली से भाया करके सेव रे क्लिक करे तो से रिंगटोन हो कि गीतटे हो से छोटे ये देखो लिखुची सेव करने तो आप जहाँ भी से गीतर ना दियो कि जहाँ भी आप देवा चाहते लिखिकी सेव कर नियंतु। क्लोज रे क्लिक कले से ऑटोमेटिक कटिज फ्रेंड्स। माने यही भावे आपण जेकोसी MP3 गीत को सिलेक्ट करें आउ निज रिंगटोन मन पसंद रिंगटोन भी बनई पारे। आपण मानक मो वीडियो पसंद आसिले प्लीज सब्सक्राइब करिए।